नमस्कार, मानी प्रधाना चार्यम होदे, आदानी आतिति गण, शिक्षक गण, एवं मेरे समस्मुख्य। आज हम ओनिक्स टूप, कॉर्ड नमर बन, आप सभी के समख्ष, गांधी जहनती के उपलक्षमी एक प्रस्तूती लेकर उपस्तित हुए है। हमारी प्रस्तूती का शिर्चक है आत्म निर्वर भाग, और इसका मूल आधाग, गांधी जी का सथान, साधा जीवन उच्च विचार है। आओ चलो मिलकर, भारत को आत्म निर्वर बनाए, फिर अपनी जीडीवी को हम सजाए, बगल वाले काका की दुकान से, क्यों न इस बार राखी लाए, बहन को कुछ क्यों न भारत का ही बना दिलाए। आओ चलो मिलकर हम स्वधेशी अपनाएं घर घर हम ही क्यों ना रोजगार पहुचा है कुछ कर्स हम भी तो भारत माटी का चुका है चलो फिर खोई हुई सोने के चिडिया को हम वापस लाएं क्यों ना लोकल को वोकल हम बनाएं धीरे धीरे से ही सही देश की इकनॉमी को हम बढ़ाएं आओ चलो मिलकर भारत को आत्मी निर्भर बनाएं क्यों ना फिर से पूरे विश्म में सोने की चिडिया कहलाएं इस बार दिवाली में लडिया नहीं क्यों ना हम सर्फ दिये जबाएं टेक्निकल ब्रैंड से लेकर कलम तक हम भारत में ही बनाएं चलो फिर अपनी संस्कृती को अपनाएं भारत के गौरफ को हम वापस लाएं चलो फिर बाभू के सपने को जगाते हैं आओ चलो हम फिर स्वधेशी अपनाते हैं भारत में निर्मान को बढ़ावा देने के लिए हमारे प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 25 सितंबर 2014 को आत्म निर्भर भारत कारेक्रम की शुरुआत कि उनका कहना है कि हम भारत को आत्म निर्भर बना सकते हैं और हम इसे आत्म निर्वर बनागे रहेंगी शास्त्रों में लिखा है एश है पंत है यानि की यही लास्ता है आत्म निर्वर भारत हमारे देश का गौरफ को नितिहास रहा है भारत जब सम्रिद्ध था तब सोने की चिड़िया कहलाता था जब संपन्य था, तब भी विश्व की कल्यान की राह पर ही चला आज समय बदल गया है अब लोकल हमारी जरुरत नहीं, हमारी जिम्मेदारी है यह समय ने हमें सिखाया है अब से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए खुद ही वोकल बनना है Now, we would like to present a small song written by our group in front of you भूमी है सारी दुनिया, जापान से लेके रशिया And sometimes it stops over India पादू का है ये सपना, सच होगा भारत अपना And some to better than ever about India में र्यां दीया है रखना हम दीया शुन्य है दीया, आया बटका आई ओदीया Let's come together and develop our India Made in India, made in India Made in India, made in India Now we will cross our India इंडिया, now we will proud our India.